ଭଲ କରିବା ଦିଅନ୍ତୁ, ଅର୍ଡ଼ର କରିବାନି, ଚାଲନ୍ତୁ ବିଜନେସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଷ୍ଟାର୍ଟ ତ ଭଲସେ ଆପଣ ମେକଅପ୍ ପୂର୍ବରୁ ଭଲସେ ସ୍କିନ୍ କେୟାର କରିବେ। ତ ଭଲସେ ମୁଁ ସ୍କିନ୍ କେୟାର କରିଛି, ଲାଇକ୍ ମେକଅପ୍ ମାନେ କ'ଣ ମଶ୍ଚରାଇଜର ହେରିକା ସବୁ ଭଲସେ ଲଗେଇ ଦେଇଛି। ଫିର୍ ବି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଥରେ କହିଦେଉଛି, ଭଲସେ ଆପଣ ସ୍କିନ୍ କେୟାର କରିବେ, ତାପରେ ମେକଅପ୍ କରିବେ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣ ନେବା ପ୍ରାଇମର। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେହେତୁ ମୁଁ ସ୍କିନ୍ କେୟାର ଅଲରେଡ଼ି ଡନ୍ କରିଦେଇଛି, ଆପଣ ମାନେ ମେକଅପ୍ର କିଛି ଟାଇମ୍ ପୂର୍ବରୁ ସ୍କିନ୍ କେୟାର କରିବେ। ସେଥିପାଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ ହେଉଛି ପ୍ରାଇମର। ତ ପ୍ରାଇମର ପାଇଁ ନେଇଛି ମୁଁ ଏଠି ଲାକ୍ମିର ପ୍ରାଇମର ନେଇଛି, ଆବସଲ୍ୟୁଟ୍ ଯେଉଁଟା ମୋର ଅଲ୍ ଟାଇମ୍ ଫେଭରେଟ୍। ଲିପ୍କୁ ବି ହାଇଡ୍ରେଟ୍ କରିବା ଦରକାର, ତ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଲିପ୍ ବାମ୍ ଗୋଟେ ଭଲ ଭଲ ଲଗେଇ ଦେବେ। ତ ମୁଁ ୟୁଜ୍ ଆଜ୍ ୟୁଜର୍ ମୋର ଲାକ୍ମିର ଲିପ୍ ବାମ୍ ବି ଲଗାଉଛି, ବାସ୍ ଟିକେ ହେଇଗଲା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଇ ମେକଅପ୍ରୁ। ଆଇ ମେକଅପ୍ ପାଇଁ ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଇବ୍ରୋ କରିବି। ତ ଆଇବ୍ରୋ ପାଇଁ ମୁଁ ନେଇଛି ଏଠି ଦୁଇଟା ପ୍ୟାଲେଟ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଏଇଟା ସୁଇସ୍ ବିୟୁଟିର ପ୍ୟାଲେଟ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ହିଲାରି ରୋଡ଼ର ପ୍ୟାଲେଟ୍। ଦୁଇଟା କରୁ ବ୍ଲାକ୍ ଆଉ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ମିକ୍ସ କରିକି ମୁଁ ଆଇବ୍ରୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫିଲ୍ କରିବି, ଦେନ୍ ମୁଁ ଆମେ ଆଇ ମେକଅପ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ସୁଇସ୍ ବିୟୁଟିର ଏଇ ପ୍ୟାଲେଟ୍ଟା ନେଇକି ମୁଁ ଏଥିରୁ ଡାର୍କ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ଟା ପିକ୍ କରିବି, ଆଣ୍ଡ୍ ତା ସହିତ ଏଥିରୁ ମୁଁ ଲାଇଟ୍ ବ୍ରାଉନ୍ ସେଡ଼୍ଟାକୁ ବି ମିକ୍ସ କରିକି, ଆଉ ଟିକେ ଗ୍ରେଜ୍ କଲର୍ ସେଡ଼୍ ବି ମିକ୍ସ କରିକି ମୁଁ ମୋ ଆଇବ୍ରୋରେ ଲଗେଇବି। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଆଙ୍ଗୁଲାର ବ୍ରଶ ନେଇକି ଆପଣମାନେ ଜଷ୍ଟ ହାଲକା ହାଲକା ଷ୍ଟ୍ରୋକ୍ରେ ଫିଲ୍ କରିବେ, ଲାଇନ୍ ଦେବେ, ଲାଇନ୍ ଦେଇକି ଉପରକୁ ଚାଲିବେ, ଦେଖନ୍ତୁ ବାସ୍ ସ୍ଲାମ୍କୁ ଲାଇନ୍ ଫିଲ୍ କରିବାର ଅଛି। ତ ଆପଣ ଏଇଟା ଏତେ ଫିଲ୍ କରିଦେବେ, କଲା ପରେ କୋମ୍ ସହିତ ଟିକେ ଭଲସେ ତାକୁ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିଦେବେ। ଆଇବ୍ରୋ ଭଲସେ ବ୍ଲେଣ୍ଡ ହେଇଗଲା, ଏକ୍ସେସ୍ ଜିନିଷ ଯାହା ବି ଥିବ ବ୍ଲେଣ୍ଡ ହେଇଗଲା। ତ ଏବେ ଆମେ ଆଇବ୍ରୋ ଏଜ୍କୁ କ୍ଲିନ୍ କରିଦେବା। କ୍ଲିନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ ଆଇ ମେକଅପ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ବେସ୍ ଦରକାର, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ନେଇଛି ସୁଇସ୍ ବିୟୁଟିର କନ୍ସିଲର୍। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଏଇଟା ଅଲୱେଜ୍ ମୁଁ ୟୁଜ୍ କରେ ଏଇ କନ୍ସିଲର୍ଟା। ତ ଏର ସେଡ଼୍ ହେଉଛି 04 ମିଡ଼ିୟମ୍, ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ ଫିର୍ ବି ବହୁତ ଥର ମୁଁ ଏଇଟା ୟୁଜ୍ କରିଛି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଛନ୍ତି। ତାକୁ ନେଇକି ମୁଁ ଆଇବ୍ରୋ ଏଜ୍ରେ ଲଗାଉଛି। କନ୍ସିଲର୍କୁ ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଗୋଟେ କନ୍ସିଲର୍ ବ୍ଲେଣ୍ଡିଂ ବ୍ରଶ୍ ନେଇଛି କାହାର ମାର୍ସର, ତ ଏଇଟାକୁ ନେଇକି ମୁଁ ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିଦେଉଛି ଭଲ ଭାବରେ। ତ ଭଲସେ ମୁଁ ଆକୁ ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିଦେଲି, ଦେଖିପାରୁଛୁ ଆପଣମାନେ। ଦେନ୍ ଆକୁ ଯାହା ବି ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିଛି ଆକୁ ପାଉଡ଼ରରେ ସେଟ୍ କରିଦେବା। ତ ଆକୁ ସେଟିଂ କରିବା ପାଇଁ ନେଉଛି ମାର୍ସର ବାନାନା ପାଉଡ଼ର ଇନ୍ ଦ ସେଡ଼୍ ବାନାନା, ତାକୁ ନେଇକି ମୁଁ ମୋ ଯାହା ବି ଅଣ୍ଡର ମାନେ ଆଇଲିଡ଼୍କୁ ସେଟ୍ କରିଦେଉଛି। ତ ତାକୁ ନେଇକି ମୁଁ ଆଇଲିଡ଼୍ରେ ବାସ୍ ବେକ୍ କରୁଛି, ମାନେ ଯାହା ବି ଲଗେଇଛି କ୍ରିମ୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ସେଟା କ୍ରିଜ୍ ନ ହଉ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟ୍ରାନ୍ଜିସନ୍ ସେଟ୍ ପାଇଁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଲାଇଟ୍ ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍ ସେଡ୍ ନେଉଛି ଗୋଟେ ପ୍ୟାଲେଟ୍ରୁ, ସ୍ମଲ୍ ବ୍ଲେଣ୍ଡିଂ ବ୍ରଶ୍ ନେଇକି ତାକୁ ମୁଁ ଜଷ୍ଟ ମୋ କ୍ରିଜ୍ରେ ଆଉଟର୍ କ୍ରିଜ୍ରେ ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍ ଗୋଟେ ଇଫେକ୍ଟ କରିବି, ଟିକେ ତାକୁ ବୋଲ୍ଡ ଆଇ ଲୁକ୍ ସହିତ ରହୁଛି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ମାଇକ୍ସର, ତ ଟିକେ ନେଇକି ତାକୁ ମୁଁ କରୁଛି ଏକ୍ସେସ୍କୁ ରିମୁଭ୍ କରିଦେଲି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ କ୍ରିଜ୍ରେ ଏଇଟା ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିବା, କ୍ରିଜ୍ ମାନେ ଉପର ହାଇ ସାରାରେ ହିଁ ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିବି ମୁଁ, ଆଇବ୍ରୋ ପାଖାପାଖି ବି ଯାଇପାରିବେ ମୋତେ ପୁରା ଡେପ୍ଥ ଦେବା ପାଇଁ। ଆପଣ ବ୍ଲେଣ୍ଡ କରିବେ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଟ୍ରାନ୍ଜିସନ୍ ସେଡ଼୍ ହେଇ ଗୋଟେ ଆମର କ୍ରିଜ୍ରେ ଗୋଟେ କଲର୍ ପଳେଇ ଆସିଲା। ଦେନ୍ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଆଠୁ ଟିକେ ଡାର୍କ କଲର୍ ଟିକେ ରେଡ୍ କଲର୍ ନେଇକି ତା ତଳକୁ ପ୍ଲେସ୍ କରିବା। ହିଲାରି ରୋଡ଼ର ଏଇ ପ୍ୟାଲେଟ୍ରୁ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ଏଇ ପ୍ୟାଲେଟ୍ ମୁଁ ବହୁତ ୟୁଜ୍ କରେ, ତା'ର ଏଇ ରେଡ୍ ସେଡ଼୍ଟା ନେଇକି ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ନେଇକି ଗୋଟେ ଟ୍ରାନ୍ଜିସନ୍ ମାନେ ତଳକୁ ଟିକେ ଡାର୍କ କଲର୍ ହିସାବରେ ପ୍ଲେସ୍ କରିବି, ଡଷ୍ଟ ଅପ୍ କରିବି, ତ ନେଇକି ଧୀରେ ଧୀରେ ମର୍ଜ କରିବି ଦୁଇଟାକ କଲର୍। ତ ମୁଁ ଏଇଥିରୁ ଏଇ ଶାମ୍ପେନ୍ ଗୋଲ୍ଡ କଲର୍ଟା ନେଇକି ମୋ ଇନର୍ କର୍ଣ୍ଣର୍ରେ ପ୍ଲେସ୍ କରୁଛି, ତାକି ଗୋଟେ ବଢ଼ିଆ ଭଲ ଲୁକ୍ ଆସିବ। ଏଇଟା ନେଇକି ଭଲସେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେଇଗଲା, ତ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆଉ ବ୍ରାଉନ୍ ଭିତରେ ଯେଉଁ ହାର୍ସ ଲାଇନ୍ଟା ତାକୁ ମିକ୍ସ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଟିକେ ରେଡ୍ କଲର୍ ନେଇକି ଆଉଥରେ ମିକ୍ସ କରିଦେଉଛି। ରେଡ୍ ସେଡ୍ ନେଇକି ମୁଁ ମର୍ଜ କରୁଛି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ସହିତ, ତାକି ଗୋଟେ ଭଲ
इफेक्ट आसीबो तो यस एटा बे डन हे जाई छी तो अपन नेक्स्ट आई करके अपन मन को आसी जाउ छी तो फाइनली आई मेकअप डन हे गला तो देन मु लोअर लैश लाइन को भी सेही सेम कलर रे डार्क ब्राउन रेडिश कलर टिके शेड कर देबी फल देखै जे सेम करले मु सेही रेड कलर आरो पैलेट रो ब्राउन कलर नै कि मर्ज करके लोअर लैश लाइन ने प्लेस करू छी तो अपर डायरेक्शन पर आके के ही बस एमती हल्का हल्का मर्ज करबी तो एटा हे गला बे डन देखि बहुत बड़ माने पूरा डेप्थ पळे आसला कि रो तळरे आ माने मैच भी करू छी देन आ फेस मेकअप स्टार्ट करबी स्टार्ट करे पुरु मेकअप स्टार्ट करे पुरु जहां भी मोर फॉल आउट थला ताको सब मु डस्ट ऑफ कर दो छी तो गोटे क्लीन ब्रश लेके तो हे गला एटा नेक्स्ट मेकअप को जीबा गोटे ग्लोई बेस आमे करबा तो सेति में मु प्राइमर तो फास्ट लगाई थी जेका आउटी ग्लोई करबा पई मो स्विस विच ट्रेटी पर्ल वाला प्राइमर नउ छी तब नहीं कि मु मो हायर पॉइंट्स रे लगे थी बड़ा ग्लो आसीबो अब ये दे सफला मोशन ब्लेंड करबा भला रो फेस रे लगे दिला पर मन देखि पर तो ग्लो फेस रो और तो नेकरे भी लगे दी छी तो नेक्स्ट स्टेप जीवा में फाउंडेशन को स्टार्ट करे पूर्व जहाँ भी मोर डार्क स्पॉट अच्छे हाइड करने इनसाइड कंसीलर नहीं जो शेड अच्छी एनसी टू बेज मोर जहाँ भी डार्क पॉइंट लगे फाउंडेशन लगे आप डायरेक्ट चाहिए फाउंडेशन में लगे पारे जब कौन डार्क स्पॉट ना बट मुझे लगे दूसरी कंसीलर नहीं जस्ट फिंगर टिके टिके अंडर आई टे रही डार्क स्पॉट सेठी मैच कला वाला कंसीलर अपन हम लोग स्किन से तो मैच कला वाला ही नेबे देन से सेम कंसीलर ब्लेंडिंग ब्रश लेके ताको टिके हल्का वेट करके माने मेकअप स्प्रे रे वेट करले से लॉन्ग लास्टिंग होइबो तो हल्का टिके वेट करके ओ ब्लेंड करू छी और ऊपर को देखि के ब्लेंड करिवे तो सेटा को मैं ब्लेंड कर दे छी पूरा देखि बर आपन माने पूरा कैंसिल आउट हे जे जाय ब्लैक ब्लैक देखा तो जो जगह कैंसल आउट हो गई बट बल यहाँ पर हमें फाउंडेशन लगेले और जहाँ भी हम जहाँ भी डार्क स्पॉट किसी देखा पूरा फ्लॉलेस देखा मेकअपटा मतलब यहाँ पर हमें फाउंडेशन यूज करवा तो फाउंडेशन में मुझे नहीं आज जल मोर फेवरेट लैक्मी फाउंडेशन आप पसंद नहीं पारे तो यहाँ शेड हूँ जीरो टू मीडियम आप हिसाब से शेड ने तो फास्ट मैं बैकअप द फिंगर में नहीं कि मैं हाथ पचपटे नौ बिकज जी दरकार से क्वांटिटी मुझे डट डट कर लगे एक्सेस जमा भी लगे तो ये मुझे जी दरकार नहीं मुझे डट डट कर जस्ट अल्प अमाउंट हल्का फेस रे फ्रेश स्प्रे करेक्रे भी अप्लाई करेंगे फाउंडेशन केवल फेस रे लगे ना जहाँ भी आप प्रडक्ट लगे फेस नेक्रे भी लगे जस्ट अल्प अमाउंट रही फाउंडेशन बिकज मत बेस फाउंडेशन पसंद नुह ब्लेंड करेंगे मुझे ब्लेंडिंग ब्रश टा नहीं वेट मेकअप फिक्सर टी वेट करदेवि जैसे कि जब फाउंडेशन आम लगे से कौन लंग लास्टिंग रही डाप डाप कर ब्लेंड कर ब्लेंडिंग डन हो गला तो आट ए टाइम जब आप क्रीम प्रडक्ट किसी लगे तो आट ए टाइम क्रीम प्रडक्ट सब लगेदेवे तो यहाँ पर मुझे लगे ब्लश जैसे मो हायर पॉइंट जो लिक्विड ब्लश जब आप यूज करते आठ टाइम लगे पाउडर शेड मुझे इन सैड र्लश जोटा कि रास्पबेरी जिलाटो इन द शेड जीरो टू तो यह नहीं चिक्रे लगे जस्ट टे अमाउंट ने ब्रश से नौ प्लांट ब्रश रे द चिक्स अप्लाई कर स्माइल तो ये डन हो गला नेक्स्ट जहाँ भी मुझे लगे सेट कर लगे क्रीम प्रडक्ट सेट करेंगे मुझे नौ नायकार कंपैक्टा जो शेड हूँ मीडियम थी मन पड़ूनी तो आप देखी थे बहुत थर मो भिड यूज कै तो आपको नहीं हल्का सा मुझे सेट करदे जहाँ मेकअप लगे तो भलसे मुझे जहाँ भी लगे क्रीम प्रडक्ट सब को सेट कर दे तो फाइनल मैं फेस मेकअप डन हो गला आखिरी काजल लाइनर वगैरह लगे दबा तो काजल पे मुझे नहीं प्लम काजल आपर पसंद जो कौन से काजल नहीं पारे तो ये डन हो गला
नेक्स्ट मो लाइनर पाइन हो छि मेबेलिन लाइनर देखो जब नेक्स्ट लाइनर पाइन छि मो मेबेलिन रो कोलेसर लाइनर त अपने एकटा पतला सा लाइनर मो ड्रॉ ड्रॉ करब जे मो फॉल्स आइलेसेस लगे बोली भाबि छि देखबा कोन हो छि तो यस लाइनर रो डन हे गला देन नेक्स्ट पार्ट हो छि हाइलाइटर और लिपस्टिक लिपस्टिक में मो नेइ छि एठी माइग्लाम रो कफिंग कफिंग तो मो एटा कोन CU46 ना समथिंग कौन सा शेड अब मन पड़नी से शेड मैं यूज करें बहुत भल लगे एंड तरह तो कम्बर लिप लाइनर पर नहीं स्विस ब्यूटी रहा डार्क चॉकलेट ना कौन समथिंग जोटा कि ऑलरेडी देखु थे के सारी सारी शेड नाटा प्रपर मोर मन पड़ूनी बर्गंडी कौन हाँ डार्क चॉकलेट शेड ना तो आपको मुझे आउटर फिल करके भितर लगे लिपस्टिक मैं फिल कर डन हो गला नेक्स्ट आम जी हाइलाइटर को मुझे मार्स रही ऑल इन वन पैलेट आप चाहिए जोटा भी आप फेवरेट नहीं पारे तो ये मुझे शैम्पेन कलर टा नहीं दीटा गोल्ड कलर मिक्स करके हायर पॉइंट्स अप्लाई कर तो एबे हाइलाइटर सब मेकअप पूरा डन हो नेक्स्ट ज्वेलरी एंड बाकी जा हेयर स्टाइल गुड के आसो आप वेट करूँ तो ये आप देख पारे मुझे पूरा ज्वेलर सहित पलि आटा हो फाइनल फिनिशिंग लुक आपको गणेश पूजन शुभकामना हार्दिक अभिनंदन भिडियो भल लगे चैनल को लाइक सा सब्सक्राइब करदे केमती कौन पूरा मेकअप नहीं देखे डिटेल भिडियो एंड जब भी किसी आपण दरकार सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक अच्छे आगुरी मुझे ऑलरेडी सब जिन जहाँ भी यूज कर सब कौन डिस्क्रिप्शन बॉक्स अलग अलग प्रकार लिंक मुझे फिर भी आपति फाइनाल फिनिशिंग लुक लगे मतलब कमेंट जनातु प्रपर गोटे मराठी वे लगुच ना नहीं सब कमेंट जन नेक्स्ट आपको कौ टाइप भिडियो दरकार से कमेंट में जनइबे तो यहाँ था आज वीडियो हैप्पी गणेश पूजा वन्स अगेन तो देखा हमारे नेक्स्ट गोटे नुआ वीडियो रे थैंक यू फॉर वाचिंग लव यू ऑल।